सिमरन, भैया ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मुझे धोखा क्यों दिया? उन्हें ये बात मालूम थी, तब भी उन्होंने मुझसे ये बात छिपाई। हो सकता है उन्हें डर हो कि कहीं ये बात आप दोनों में कोई इशू ना बना दे, वो आपको, हम सबको कहीं खो ना दे। नो, मैं नहीं मानता। ऐसी बातें कभी छिप नहीं सकती। आज नहीं तो कल ये बातें बाहर आ ही जाती हैं। और अगर भैया को इस बात पे इशू नहीं बनाना था तो उन्हें ये बात मुझे बता देनी चाहिए थी। मैं जाके पापा से बात करता कि उन्हें ये बात मालूम है और उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे दिल में भैया के लिए इज्जत कहीं गुना पड़ जाती, लेकिन ये बात मुझसे छुपाकर भैया ने मेरे दिल में एक शक पैदा कर दिया है। अब वो चाहे जितनी सफाई दे, मेरा दिल सुनने को तैयार नहीं है। कुछ बात तो है जो हमें दिख नहीं रही, जो हम सुन रहे हैं वो सबसे बिल्कुल अलग। आप ये सब क्या कह रहे हैं? ऐसी कोई बात नहीं है। मेरा दिल भले ही संध्या चाची की बात पे यकीन नहीं करना चाहता, लेकिन तब भी मुझे उनकी बातों में कहीं ना कहीं सच्चाई दिख रही है। ये आप क्या कह रहे हैं? आप अच्छी तरह जानते हैं कि संध्या चाची कैसी है, और फिर भी आप उन पर विश्वास कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो कुछ भी हुआ उसके जिम्मेदार भैया हैं, लेकिन हर बात उनकी तरफ इशारा कर रही है। हर चीज उनके खिलाफ है, चाहे वो सबूत हो या फिर हालात। उस पर भैया ने अपनी सफाई में कुछ नहीं कहा। इनफैक्ट जब संध्या चाची ने उनसे सवाल किया तब भी वो चुप रहे, एक शब्द नहीं बोला। चाहे सवाल अडॉप्शन का हो, पेपर साइन करने का हो, या फिर उस इंजीनियर को जॉब पे रखने का हो। मुझे तो हैरानी हो रही है कि आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं। ये सब कुछ संध्या चाची की वजह से हो रहा है। उनकी बातों ने आपको डिस्टर्ब किया है, आपके मन में उथल पुथल मचा दी है, और इसीलिए आपको लगता है कि अभिषेक भैया गुनहगार है। लेकिन ऐसा नहीं है। चाहे जो भी हो, मुझे अभिषेक भैया पर पूरा भरोसा है। सिमरन, मैं कोई बच्चा नहीं हूं जो आंखें बंद करके संध्या चाची की बात पे विश्वास कर। मुझे जो दिखाई दे रहा है, जो मुझे समझ आ रहा है, उसी पे मैं यकीन कर रहा हूं सिमरन। इनफैक्ट कभी कभी तो मुझे लगता है कि सिर्फ संध्या चाची ही हैं इस घर में जिन्हें इस घर की फिक्र है, इस घर की चिंता है। संध्या चाची की वजह से ये सारी बातें बाहर आई। जब तक सच्चाई बाहर नहीं आएगी मैं चैन से नहीं बैठूंगा।